जय हिंद साथियों, मैं हूं आपका दोस्त सुनील चौरसिया सावन। और साथियों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं केबीएस ट्रांसफ़र से संबंधित। और कुछ साथियों का मैसेज मेरे पास आ रहा था कि सर हार्ड स्टेशन पे कितने वर्षों तक रहना होता है, थोड़ा हार्ड स्टेशन के बारे में समझा दीजिए। और एनईआर का मतलब क्या होता है, तो इसके बारे में भी हम बताएंगे। और ये भी बताएंगे कि हार्ड स्टेशन कैसा होता है, क्या होता है, नॉर्मल स्टेशन क्या होता है, कैसा होता है, और वहाँ पर कितने वर्षों तक अपना समय व्यतीत करेंगे, हार्ड स्टेशन में कितने वर्षों तक अपनी सेवाएं प्रदान करेंगे, तो आपको नॉर्मल स्टेशन पे आने का अवसर मिलेगा, अपने गृह क्षेत्र में, गृह जनपद में आने का अवसर मिलेगा, जैसा कि मुझको मिला हुआ है। आज ख़ास बात यह है कि अभी तक मैंने अपने उस ऑफिस ऑर्डर को नहीं आपको दिखाया था जिसमें मेरे स्थानांतरण का उल्लेख है। तो आज हम वो भी दिखाएंगे कि कैसे मेरा स्थानांतरण हार्ड स्टेशन से नॉर्थ ईस्ट रीजन स्टेशन से गृह जनपद में हो गया, अपने घर के पास कैसे स्थानांतरण हो गया, वो हम बताने वाले हैं। क्योंकि बहुत से साथियों को एक तरह से ताज्जुब भी होता है कि कैसे अपने घर के पास हो गया, क्योंकि सबके ख्वाहिश यही होता है कि वह हार्ड स्टेशन काटने के बाद अपने घर के पास आ जाए। तो हम इस पे भी चर्चा करेंगे कि कैसे आप क्या करेंगे, तो अपने गांव के पास आ जाएंगे, अपने घर के पास आ जाएंगे। क्योंकि कई बार ऐसा होता है, मैं आपसे बता रहा हूँ, कई बार ऐसा होता है कि लोग घर से हज़ारों किलोमीटर की दूरी पर रहते हैं, और जब ट्रांसफ़र होता है तब भी अपने घर के पास नहीं होता है, दूसरे ज़िले में हो जाता है, दूसरे राज्य में हो जाता है। मतलब घर के पास आने के बाद भी घर से दूर रहते हैं, 200-300 किलोमीटर की दूरी पे रहते हैं, 400 किलोमीटर की दूरी पे रहते हैं। तो इस पे हम चर्चा करेंगे। और ख़ास बात यह है कि इस वीडियो को देखने के बाद जो टीजीटी कैंडिडेट हैं, पीजीटी हैं, पीआरटी हैं, या फिर प्रिंसिपल से संबंधित हैं, वाइस प्रिंसिपल से संबंधित हैं, सबके लिए ये वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होने वाली है। और इस वीडियो में आप शुरू से अंत तक बने रहिएगा। हम आपको ऑफिस ऑर्डर भी दिखाएंगे, और हाँ, थोड़ा हम आपको समझा दें, थोड़ा रुक के देखिए। सबसे पहली बात यह है कि हार्ड स्टेशन है क्या। कई साथियों को तो ऐसा लगता है कि हार्ड स्टेशन का मतलब ये होता है कि नॉर्थ ईस्ट या साउथ में पोस्टिंग हो जाएगी, वही हार्ड स्टेशन है। बल्कि जबकि ऐसा कुछ नहीं है। हार्ड स्टेशन सर्वत्र है। जैसे दिल्ली के आसपास में भी हार्ड स्टेशन है। बहुत से साथियों को ऐसा लगता है कि जहाँ जो हार्ड स्टेशन होता है वहाँ यातायात की सुविधाएं नहीं होती हैं, खाने पीने की सुविधाएं नहीं होती हैं, ये समस्या वो समस्या है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है भाइयों, मैं आपसे बता रहा हूँ। हार्ड स्टेशन पे भी, जैसा कि मैं खुद ही हार्ड स्टेशन पे रहा हूँ, वहाँ पर भी आपको जीवन यापन की पर्याप्त सुविधाएं मिल जाती हैं। और बहुत से किस्मत वाले ऐसे साथी होते हैं जो ऐसे ऐसे हार्ड स्टेशन में चले जाते हैं जहाँ उनको लगता ही नहीं कि वो हार्ड स्टेशन है। जैसे मान लीजिए कि शहर के आसपास में भी कुछ विद्यालय ऐसे हैं जो हार्ड स्टेशन से के नाम से जाने जाते हैं, हार्ड स्टेशन के अंतर्गत आते हैं, जबकि वहाँ पे सारी फैसिलिटीज़ हैं, सारी सुविधाएं हैं। ओके। और कुछ ऐसे भी हार्ड स्टेशन हैं जहाँ पे थोड़ा सा रहना मुश्किल टाइप का हो जाता है। लेकिन मुश्किल मानेंगे तब तो मुश्किल है। मान लिया तो भाई, मानने पे ही सब कुछ है। कहते हैं ना, मानो तो मैं गंगा माँ हूँ, न मानो तो बहता पानी। तो मानने पे सब कुछ है, मुश्किल मानेंगे तो मुश्किल ज़्यादा है। नहीं तो फिर वहाँ पे भी तो लोग पैदा होते हैं, पूरा जीवन जी के वहीं बेचारे जाते हैं, तो उनके लिए तो वही स्वर्ग है। तो हार्ड स्टेशन बस मानना नहीं है, उससे डरना नहीं है। बस अगर आप केबीएस में आना चाहते हैं तो पूरे जी जान से लगे रहिए और अपना बेस्ट कीजिए। आपको कहीं भी मिले, पहला पोस्टिंग कहीं भी मिले, आप जाने के लिए तैयार रहिए, चाहे नॉर्मल स्टेशन पे मिले या हार्ड स्टेशन पे मिले। क्योंकि बहुत से साथी ऐसे होते हैं जिनको लगता है कि घर से दूर हो गया, 1500 किलोमीटर की दूरी पे हो गया, 1000 किलोमीटर की दूरी पे हो गया, तो ज्वाइनिंग ही नहीं करने जाते हैं। ऐसी गलती कभी मत कीजिएगा। हार्ड स्टेशन शब्द सुन के डरना नहीं है। ज़िंदगी एक संघर्ष है, लड़ना है, न कि डरना है। ओके। एनईआर के बारे में थोड़ा हम समझा दें। एनईआर का फुल फॉर्म होता है नॉर्थ ईस्ट रीजन। क्या होता है? नॉर्थ ईस्ट रीजन। जब आपकी ज्वाइनिंग
पूर्वोत्तर भारत में होगा। मैंने कई बार आपको बताया है 7 सिस्टर्स हैं, एक ब्रदर सिक्किम है, असम हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, नागालैंड, इस तरह के जितने उधर के राज्य हैं उन राज्यों को नॉर्थ ईस्ट रीजन के अंतर्गत हम गिनते हैं, ठीक ना। तो वहाँ पे अगर आपकी ज्वाइनिंग होती है तो फिर आप अब हाँ, एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, जैसे अभी 2023 में कुछ परिवर्तन हुआ है और कुछ ऐसे स्टेशन थे एनईआर में जो हार्ड स्टेशन थे, तो उनको हार्ड स्टेशन से हटाकर एनईआर कर दिया गया। तो कोई दिक्कत नहीं है, बेनिफिट आपको वही मिलने वाला है। कितने सालों तक वहाँ रहेंगे ये मैं बता दूँ। हार्ड स्टेशन पे टेन्योर पूरा करने के लिए केंद्रीय विद्यालय संगठन में अगर आप अपनी सेवाएं प्रदान करने जा रहे हैं या कर रहे हैं तो आपको जानना चाहिए कि नॉर्थ ईस्ट रीजन में या हार्ड स्टेशन पे कम से कम आपको 3 वर्ष अपनी सेवाएं प्रदान करनी होंगी। 3 वर्षों के बाद आपके सामने ट्रांसफ़र फॉर्म आएगा, जैसा कि हम लोग के सम्मुख आया। अभी हम अपना ट्रांसफ़र फॉर्म दिखाने वाले भी हैं, आप देखिएगा ज़रूर, तो आपको आइडिया लग जाएगा। तो ट्रांसफ़र फॉर्म आएगा, उसको आप भरेंगे, उसके बाद से आराम से आप अपने क्षेत्र में आ जाएंगे। अभी तत्काल में एक ऑर्डर आया है, तो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि कैसे हार्ड स्टेशन कंप्लीट करने के बाद अपने गृह जनपद में, गृह क्षेत्र में आने का अवसर मिलता है, चाहे वो टीजीटी हो, पीजीटी हो, पीआरटी हो या फिर प्रिंसिपल। तो हम 2 ऑफिस ऑर्डर दिखाएंगे, एक में हम प्रिंसिपल का दिखाएंगे और एक में हम टीचर्स का दिखाएंगे। तो आइए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अगर हमारे चैनल पर पहली बार है तो इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सुनील चौरसिया सावन नामक चैनल खास आपके लिए है, आपका है। हमारा पूरा प्रयास रहता है केंद्रीय विद्यालय संगठन से संबंधित जो भी इन्फॉर्मेशन हो सबसे पहले मैं आपको प्रोवाइड कराऊँ, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। साथियों, सबसे पहले मैं शिक्षक से संबंधित जो ट्रांसफ़र ऑर्डर है उसे मैं दिखाने जा रहा हूं, और मैं इसमें दिखाऊंगा, देखिए चूँकि ये ऑर्डर है 3 अगस्त 2023 का, मैं अभी हाल ही का प्रिंसिपल का भी दिखाऊंगा। तो इस एक आइडिया के लिए मैं, क्योंकि बहुत से साथी पूछते हैं कि सर कैसा होता है ट्रांसफ़र ऑर्डर, उसमें कैसे लिखा रहता है, क्या प्रक्रिया होती है, तो मैं इसमें बताने वाला हूँ कि कैसे मेरा स्थानांतरण नॉर्थ ईस्ट से अपने गृह जनपद कुशीनगर में हो गया। घर के एकदम पास, मैं घर से आता हूँ, घर पे जाता हूँ पढ़ा के। अभी मैं घर से ही वीडियो बना रहा हूँ, स्कूल से आया हूँ, ठीक। तो आइए हम देखते हैं, पढ़ते हैं। देखिए, स्थानांतरण आदेश, ट्रांसफ़र ऑर्डर, ओके। यहाँ पे पूरा आपका यह फाइल नंबर रहता है और यहाँ पे डेट रहते हैं, और फिर यहाँ पे साफ साफ लिखा रहता है केंद्रीय विद्यालय संगठन की स्थानांतरण नीति 2023 के पैरा नंबर 1 ए के पैरा 2 ए बी 3 के अनुसार, और ये सब कुछ साफ साफ लिखा हुआ है। एलटीआर के अंतर्गत आने वाले कर्मचारियों को समायोजित करने हेतु विस्थापन आधार पर स्थानांतरण का प्रावधान है। तदनुसार निम्नलिखित कर्मचारियों का स्थानांतरण प्रशासनिक, ठीक है, प्रशासनिक आधार पर किया जाता है। निम्नलिखित कर्मचारी केंद्रीय विद्यालय संगठन के नियमानुसार स्थानांतरण संबंधित लाभ के हकदार होंगे, बशर्ते उन्होंने निर्धारित कार्यकाल पूर्ण कर लिया हो। ये मैंने पहले बताया था, कार्यकाल पूर्ण कर लिया हो, यानी 3 वर्ष पूर्ण कर लिए हों। तो मैंने तो 5 वर्ष पूर्ण कर लिए थे। अब देखिए कैसे, यहाँ पे आप नाम सर्च करेंगे, ठीक है। अब हम अपना नाम सर्च कर रहे हैं, देखिए कैसे आ रहा है, ठीक। जब नाम आप सर्च करेंगे तो जब हम नाम सर्च कर रहे हैं सुनील CHAU चौरसिया, तो सुनील चौरसिया सर्च करने के बाद आपको सामने दिख रहा है, देखिए यहाँ पे हम आपको दिखा रहे हैं सुनील चौरसिया के बाद क्या आ रहा है आपको, यहाँ साफ साफ आप देख पा रहे हैं सुनील चौरसिया, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर हिंदी, केंद्रीय विद्यालय टेंगावैली से केंद्रीय विद्यालय गांगरानी। अब ये गांगरानी कहाँ है, हमारे घर के पास है, कुशीनगर में है, ठीक ना। और टेंगावैली आप सभी को मैंने बताया ही है, ये है नॉर्थ ईस्ट रीजन में, अरुणाचल प्रदेश में। अब वहाँ से जब आप ट्रांसफ़र फॉर्म भरेंगे तो इसमें 5 ऑप्शंस भरने होते हैं। 5 ऑप्शंस भरेंगे तो फिर आपको अपने जहाँ पे खाली रहेगा वहाँ आपको मिल जाएगा।
अब आइए एक और हम ऑर्डर दिखाते हैं जो तत्काल का भी निकला है, वो प्रिंसिपल से संबंधित हो, वो कैसा होता है। यह कार्यालय आदेश 15 सितंबर 2023 का है और इसमें भी देखिए जिन उप प्राचार्यों ने, वाइस प्रिंसिपल्स ने अपना नॉर्थ ईस्ट में NES में, नॉर्थ ईस्ट रीजन में अपना कार्यकाल पूर्ण कर लिया है, उनके स्थानांतरण का यह आदेश है, ठीक है। और उनका स्थानांतरण कैसे हुआ है ये आप देख सकते हैं। जैसे कि हमारे डियरेस्ट एंड नियरेस्ट प्रिंसिपल एक हैं जिनसे हमेशा बातचीत होती है, कालूराम मीना सर, जो ईटानगर में थे, ठीक है, तिनसुकिया रीजन के अंतर्गत आता है। इनका स्थानांतरण कहाँ हो गया? जयपुर के, ये राजस्थान के ही रहने वाले हैं सर, तो जयपुर में इनका स्थानांतरण हो गया। ऐसे ही पूरी सूची है, ठीक है। तो ये हमारा एक प्रयास रहा समझाने का कि कैसे आप हार्ड स्टेशन में अपनी सेवाएं प्रदान कर करके अंततोगत्वा आप अपने गृह क्षेत्र में आ सकते हैं। ऐसे ही ऑर्डर आता है और यही मेरा दिखाने का प्रयास रहा कि आपके मन में अगर कोई भय है, आप केंद्रीय विद्यालय संगठन में आना चाहते हैं, तो आपके मन से डर निकल जाए और आप पूरी जी जान से, पूरी लगन से तैयारी कीजिए, सिलेक्शन पाइए। बेस्ट ऑफ लक। अगर मेरा प्रयास आपको अच्छा लगा है तो इस सुनील चौरसिया सावन नामक चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए, इसको लाइक करके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। अगले वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके अवश्य अपनी बात रखें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।